दोस्तों, अगर आपके पास भी Realme कंपनी का फ़ोन है और साउंड का प्रॉब्लम है, साउंड में दिक्कत है, आवाज़ नहीं आ रही है, कॉल करते हैं तो भी आवाज़ नहीं आती है, तो वो सारा कुछ कैसे सही करना है इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले आपको सेटिंग ओपन कर लेना है, उसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और आपको एक ऑप्शन दिखेगा साउंड्स एंड वाइब्रेशन का, इस पर आपको टैप करना है। यहाँ पर कुछ ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, मीडिया का, रिंगटोन का, अलार्म का, नोटिफिकेशन का। तो जो मीडिया का जो वॉल्यूम है ना, ये इसको आपको फुल रखना है। जैसे कि यहाँ पे देखिए अभी कुछ नहीं था, अब देखिए फुल हो गया है। तो इस तरीके से फुल करना है पहले आपको, उसके बाद रिंगटोन को भी फुल कर देना है, क्योंकि जब कोई भी आपको फ़ोन करेगा तो जो रिंगटोन बजेगा वो अगर आपका जीरो होगा तो ये आवाज़ नहीं आएगा। तो रिंगटोन फुल कर लें, मीडिया को भी फुल कर लें। उसके बाद दूसरा सेटिंग बताता हूँ, उसके लिए आपको जाना है बैक और सिस्टम एंड अपडेट पे आपको टैप कर देना है। यहाँ पे देखिए नीचे जब आएंगे तो यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद आपको करना है सॉफ्टवेयर अपडेट पे टैप। उसके बाद यहाँ पे जो है आपका चेक करेगा, चेकिंग फॉर अपडेट्स आ रहा है और वर्जन यहाँ पे देखिए अप टू डेट दिखा रहा है। और ये दो सेटिंग के बाद भी अगर आपके फ़ोन में दिक्कत रह जाती है तो आपको दुकान पे जाना होगा और वहाँ से ही रिपेयर हो पाएगा। और अगर आप यहाँ तक वीडियो को देख लिए हैं तो ये है एक एलईडी वीडियो लाइट, जो कि मात्र 400 रुपये के आसपास में आता है। बहुत ही किफ़ायती प्राइस में, बहुत ही अच्छा। इसमें अलग अलग लाइट है, कलर है। मैं इसका डेमो दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए, इसे हम प्रेस करेंगे, ये देखिए लाइट देख रहे हैं, ये देखिए। और ये चेंज भी होता है, ये देखिए, देख रहे हैं, है ना शानदार लाइट। ये देखिए, एक नंबर। तो अगर आपको इसे परचेज करना होगा तो इस प्रोडक्ट को हम वीडियो में टैग कर देंगे, वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं।